हमारे देश में 80 से 90% लोगों को कफ की परेशानी होती है। और उस कफ की परेशानी में हमें क्या क्या परेशानी हो सकती है, क्या क्या हमें डिजीजेज हो सकती हैं, उनमें से है सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार, नाक से खून आ जाना, मोटापा बढ़ जाना और कई बार तो बॉडी में स्वेलिंग भी आ जाती है। अगर आपको भी कफ से बार बार परेशानी होती है तो आज के इस वीडियो में आपको सभी जानकारी दूंगा। तो नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं वीके सिंह ब्लॉग्स, जहां आपको मिलती है आपकी हेल्थ से रिलेटेड सभी जानकारी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नीचे दिख रहे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और साथ में आ रहे बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे आपको आपकी हेल्थ से रिलेटेड सभी वीडियो मिलती रहेंगी सबसे पहले। हमारे देश में 80 से 90% लोगों को ये कफ की प्रॉब्लम रहती है। तो मैं इसका जो ट्रीटमेंट आपको बताऊंगा वो मैं आपको ऐसा बताऊंगा कि जो एकदम अफोर्डेबल हो, मतलब कि कम से कम खर्चे में हो जाए और एकदम परमानेंट हो, ताकि वो हमें बार बार परेशान ना ही करे। तो उसके लिए देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि हमको अपनी डाइट में क्या नहीं शामिल करना है, बिल्कुल हमें अपनी डाइट से बाहर निकाल देना है, और क्या हमें अपनी डाइट में शामिल करना है जिससे कि हमको उससे परमानेंट राहत मिल सके। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि हमें अपनी डाइट में से, अपने डेली रूटीन में से चीनी निकाल देना है। जो चीनी हम घर में खाते हैं वो चीनी हमें निकाल देना है। अब देखिए, उसको निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि अगर हम बाजार से कुछ भी खरीद के लाते हैं तो उसमें चीनी यूज होता ही है। तो हम उसको निकालने की बात नहीं करते, पर हम ये कहते हैं कि हम उसको कम से कम यूज करेंगे और जितना भी हो सके उसको हम धीरे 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 करके अपनी डाइट से बाहर निकाल देंगे। तो अब बात यह आती है कि हम यूज़ क्या करें फिर, क्योंकि हमें कुछ चीज़ों को मीठा भी करना होता है, कुछ चीज़ को स्वीट्स बनाना होता है, तो हमको वो मीठा यूज़ भी करना होता है। तो हम क्या यूज़ करें? तो उस चीनी की जगह हमें गुड़ यूज़ करना है। हम गुड़ का यूज़ कर सकते हैं। हम गुड़ का पाउडर आता है जिसे कि शक्कर बोलते हैं, जैगरी बोलते हैं, हम वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसको हम अपने मीठे के लिए यूज़ कर सकते हैं। और हम मिश्री जो आता है, जो दाने वाला मिश्री होता है, धागा वाला, जिसमें धागा लगा होता है, वाला मिश्री हम यूज़ कर सकते हैं। वो जो बारीक वाला आता है वो हमें नहीं लेना, वो चीनी से ही बनाया जाता है। धागे वाला मिश्री ही लेना है हमें। और हम उसमें शहद भी यूज़ कर सकते हैं। शहद को भी हम मीठा के लिए यूज़ कर सकते हैं। आयुर्वेद भी हमेशा यही कहता है, और हमने अपने घर में अपने बड़े बुजुर्ग से भी सुना होगा कि खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाना चाहिए। उस गुड़ से क्या होता है, देखिए, एक तो जो मीठा खाने की क्रेविंग होती है वो क्रेविंग भी खत्म हो जाती है। जो मीठा खाने की इच्छा होती है वो इच्छा भी खत्म हो जाती है, उससे पूरी हो जाती है। दूसरा, वो गुड़ हमारे खाने को डाइजेस्ट कर देता है, खाने को पचाने में मदद करता है। तो अगर मैंने खाना खाया, लंच या डिनर जो भी मैंने किया अपना, और उसके बाद मैंने थोड़ा सा गुड़ खा लिया, तो वो मेरे खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करेगा। पर अगर वही मैंने कोई स्वीट डिश खाया, जैसे कि खाने के साथ हम आजकल खाते हैं स्वीट्स, कुछ मीठा खाते हैं, तो वो अगर चीनी से बना हुआ है तो वो हमारे खाने को डाइजेस्ट नहीं होने देगा, और वो खाना फिर पेट में सड़ने लगेगा। और सड़ने से क्या होगा, पेट में खराब होने से क्या होगा, वो एसिड बनाएगा, और उन्हीं एसिड की वजह से हमें कफ की प्रॉब्लम होती है। हमें कई बार नी आर्थराइटिस, जॉइंट्स में पेन, और हमें मोटापा भी उसी से आता है, और हमें बहुत सी परेशानियां उससे होती हैं। वो एसिड बहुत सी बीमारियों को बनाता है। और हमें क्या करना है कि हमें गिलोय ले लेना है। वो गिलोय, देखिए, हम खुद घर पे भी बना सकते हैं। वो गिलोय से बन जाता है, गिलोय का जो बेल होती है उससे बन जाता है, या फिर आजकल मार्केट में रेडीमेड भी मिलता है, बना बनाया भी मिल जाता है। गिलोय हमको किस चीज़ में फ़ायदा करता है? गिलोय हमको डायबिटीज़ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। हमको जॉइंट पेन, नी आर्थराइटिस खास करके, उसमें हमें फ़ायदा करता है। डेंगू में हमें बहुत मदद करता है। हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करने में बहुत मदद करता है हमें। और हमारे ब्लड सेल, जो कि रेड ब्लड सेल एंड वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, उनको भी अच्छे से बनाने के लिए और जो मेंटेन करने के लिए, रिपेयर करने के लिए बहुत अच्छे से हमको हेल्प करता है। तो गिलोय हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। जब हमने गिलोय का रस घर पे बना लिया या फिर हम रेडीमेड लेकर आए हैं, तो वो जब हम सुबह सुबह पानी पीते हैं, मॉर्निंग में सबसे पहले पानी हम पीते हैं, उस पानी में हमें वो 1 चम्मच गिलोय रस डाल के पीना है। बस उतना ही हमें करना है, और गिलोय का हमें पूरा फायदा मिल जाने वाला है। हम उससे बिल्कुल एकदम स्वस्थ हो सकते हैं। दूसरा, हमें क्या करना है कि हमें एलोवेरा ले लेना है। एलोवेरा भी हमारे ब्लड सेल्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है, और हमारी बॉडी से गर्मी निकालने के लिए, जो हीट है बॉडी में, वो निकालने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, जिससे कि हमको कफ की परेशानी, कफ से होने वाली कोई भी परेशानियां दूर हो जाती हैं।
और एलोवेरा को भी हमें सेम उसी तरीके से, एलोवेरा भी पौधे जो उसका आता है उससे वो घर में बनाया जा सकता है। बस आपको उसका गूदा निकाल के मिक्सी में क्रश करके उसको आपको यूज कर लेना है। अगर नहीं हम बना सकते घर में तो वो भी मार्केट में बना बनाया रेडीमेड मिल जाता है। उसको हमें क्या करना है कि जो हमने मॉर्निंग में पानी लेना है उसमें हमें 1 चम्मच गिलोय और 1 चम्मच एलोवेरा हम डाल के पियेंगे तो हमें एलोवेरा और गिलोय दोनों का ही फायदा मिल जाएगा और हम एकदम कफ से राहत पा सकते हैं। तीसरा जो कि बहुत ही सिंपल उपाय है वो आपको क्या करना है कि हमको अपनी डाइट में हल्दी को जरूर शामिल करके रखना है। इंडियन मसालों में वैसे ही हल्दी को बहुत ज्यादा महत्वता दी जाती है तो हमें अपनी डाइट में हल्दी को जरूर यूज करना है। खाने हम जब भी बनाते हैं उसमें हल्दी का प्रयोग जरूर करें। पर इंडियन डाइट में तो मैंने आपको बताया कि वो ज़रूर यूज़ होता ही है। पर हम आजकल क्या है कि बाहर से कुछ मंगाकर भी खाते हैं कुछ अलग डिश, तो उसमें कई बार हल्दी का प्रयोग नहीं होता है। बट हमें ध्यान यही रखना है कि हम दिन में कम से कम 1 ग्राम हल्दी का प्रयोग ज़रूर करें। उससे हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, हमारी बोन्स को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है हल्दी, हमारी बोन्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम है यानी कि हड्डियों की कमजोरी की प्रॉब्लम है तो वो भी हल्दी से दूर हो जाती है। और हल्दी हमको एंटीसेप्टिक के लिए भी काम करती है तो हमको हल्दी का प्रयोग जरूर करना है। तो ये एक बहुत छोटा सा उपाय था कि सिर्फ हमको अपनी डाइट से चीनी को निकाल देना है और हमको उसकी जगह गुड़ को शामिल करना है। पर ये उपाय अगर आप 2 से 3 महीने के लिए करेंगे तो आप जरूर से अपनी बॉडी में बहुत से चेंजेस देखेंगे। आपको जो सर्दी खांसी जुकाम बार बार हो रहा है, अगर मौसम चेंज होने से कभी मौसम थोड़ा गर्म हो जाता है या कभी मौसम थोड़ा ठंडा हो जाता है, उससे हमें बार बार सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है या मोटापे की हमें परेशानी है, जॉइंट्स में हमें पेन रहता है, तो आपको इससे 2 से 3 महीने में बहुत फायदा मिलने वाला है। आप बिल्कुल स्वस्थ हो सकते हैं इस उपाय को आजमाकर। सिर्फ हमें 2 से 3 महीने ये छोटा सा उपाय कर लेना है और आप एकदम स्वस्थ हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका बेनिफिट उठा सकें, और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं ऐसे ही आपके हेल्थ से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर लाता रहता हूं।